हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z6 Pro एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप जो है अपने स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी हमारे स्पीकर में प्रॉब्लम आती है तो उसमें से साउंड जो है धीरे धीरे आती है या फिर बिल्कुल भी नहीं आती है। ठीक है, तो इस तरीके की दिक्कत को आप कैसे दूर करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको कुछ यहाँ पे कन्फर्मेशन कर लेनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है कहीं स्टेटस बार में आपका ये डू नॉट डिस्टर्ब अगर आपका चालू तो नहीं है। अगर आपका ये चालू होता है ना, तो आपको इसे बंद कर देना है, क्योंकि डू नॉट डिस्टर्ब के चालू होने से हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, और आपको अगर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन ये अगर आपके स्टेटस बार में नहीं मिलता है, तो आपको करना क्या है कि मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन करेंगे ना, तो इसमें आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है, ये साउंड एंड वाइब्रेशन का, इसे सेलेक्ट करना है और इसके अंदर आपको नीचे ये ऑप्शन मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब का। इसे आपको सेलेक्ट करेंगे ना, तो इसके अंदर अगर आपका ये डू नॉट डिस्टर्ब के इस ऑप्शन के ठीक सामने आपका ये बटन अगर चालू है, तो इसे आपको ऑफ कर देना है। ठीक है, ब्लैक कलर में ऑफ रहना चाहिए, तो आपके जो है स्पीकर में से साउंड की आवाज़ आने लग जाएगी। ठीक है, और यहाँ पर आपको और भी कुछ चेक कर लेना है। देखिए दोस्तों, आपके स्टेटस बार में आपको यहाँ पे अगर आपका साइलेंट मोड अगर आपका ऑन है, ठीक है, तो आपको इसे ऑफ कर देना है। साइलेंट मोड ऑन होने से भी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो यहाँ पर आपको जो है ये चेक कर लेना है। अगर स्टेटस बार में साउंड का आइकन नहीं मिलता है, तो आपको मोबाइल फ़ोन के साइड में जो वॉल्यूम बटन होता है, इसे आपको एक बार दबाएंगे ना, तो ये बेल का आइकन होता है। बेल के आइकन पे अगर इस तरीके का एक क्रॉस का लाइन बनी हुई है, तो इसको हटा देना है। ठीक है, तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन में जो है साइलेंट मोड डीएक्टिवेट हो जाएगा। ठीक है, जो जिससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ आने लग जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट कैसे करेंगे, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन होता है, पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, तो स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा इस तरीके का। ठीक है, इस तरीके का पेज आएगा, तो आपको यहाँ पर ये रीस्टार्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। रीस्टार्ट पे टैप करेंगे ना, तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके बाद थोड़ी देर में ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से दोस्तों होता क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड सिस्टम में अगर कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम होती है, तो वो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है। जैसे कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर हैंग करता है, नेटवर्क की दिक्कत होती है, ठीक है, आपके स्पीकर की दिक्कत है, कॉलिंग की दिक्कत होती है, तो ऐसी काफ़ी सारी प्रॉब्लम जो है रीस्टार्ट करने से सॉल्व हो जाती है। ठीक है ना, तो यहाँ पर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लीजिए। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना नीचे की साइड में, तो आपको इसे जो है साफ़ कर लेना है। होता क्या है कि काफ़ी लंबे समय से हम अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं ना, तो इसमें जो है धूल मिट्टी जमा हो जाती है। ठीक है ना, जिससे हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड जो है धीरे धीरे आने लगती है या फिर बिल्कुल भी नहीं आती है। तो आपको इसे साफ़ कर लेना है। देखिए, ध्यान से साफ़ करना है कि आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। अगर आप ज़्यादा दबाव दे के अगर साफ़ करेंगे, तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, या फिर आपका मोबाइल फ़ोन का स्पीकर जो है बिल्कुल ही ख़राब हो जाएगा। ठीक है ना, तो आपको हल्के हाथों से अपने स्पीकर को साफ़ कर लेना है। ठीक है ना, तो जिससे आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सिस्टम का सॉफ्टवेयर आपको चेक कर लेना है। सिस्टम आपका अपडेट है या नहीं है, ये आपको चेक करना है। ठीक है, तो जिससे क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन में कभी भी सिस्टम अपडेट आता है ना, तो हम उसे अपडेट नहीं करते, जिसके कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के काफ़ी सारे फंक्शन में से जो है दिक्कत आने लगती है। जैसे कि हमारे मोबाइल फ़ोन का स्पीकर में से साउंड की आवाज़ धीरे धीरे आती है। ठीक है, तो आपको चेक कैसे करना है, देखिए आपको यहाँ पर जो है इंटरनेट चालू करना है। चाहे आपका मोबाइल डेटा है, चाहे आपका वाईफाई कनेक्शन है, आपको जो है इंटरनेट चालू करना है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, और इसमें आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे आपको सेलेक्ट करना है। इसके अंदर अगर कोई भी ऑप्शन अगर आपको दिखाई देता है अपडेट का बटन या अपडेट का ऑप्शन, तो उसे अपडेट पे टैप करना है। ठीक है, आपको जो है थोड़ा समय लगेगा, ये प्रोसेस आपको अपडेट का पूरा कंप्लीट करना है। आपका सिस्टम अपडेट होने में 5-10 मिनट, 15-20 मिनट तक लग सकते हैं। ठीक है, तो आपको पूरा प्रोसेस ये कंप्लीट करना है। ठीक है, जब आपका सिस्टम अपडेट हो जाएगा, तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, आपको ये एक तो प्रोसेस कर लेना है। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आपको अपने फ़ोन को रीसेट कर लेना है। ठीक है, अगर ज़रूरत पड़े तो। ठीक है ना, तो यहाँ पर जो है रीसेट कैसे करेंगे, देखिए आप अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, तो आपको सबसे नीचे ये ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, सिस्टम पे सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑप्शन, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, इसे सेलेक्ट करेंगे ना, इसके अंदर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा इरेज ऑल डेटा। इरेज ऑल डेटा पे आप सेलेक्ट करेंगे ना, तो आपका जो मोबाइल फोन है वो रीसेट हो जाएगा, और आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर रीसेट करने से पहले आपको ध्यान रखना है, इरेज ऑल डेटा से पहले आपको ध्यान रखना है, इसे सेलेक्ट करने से पहले, कि आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है ना, फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट, कॉन्टैक्ट लिस्ट, जितना भी डेटा है, आपको किसी दूसरे मोबाइल फोन, कंप्यूटर, लैपटॉप में ट्रांसफर कर लेना है। क्योंकि एक बार आप अपने फोन को रीसेट करेंगे ना, तो आपके मोबाइल फोन के सारे के सारे डेटा जो है वो डिलीट हो जाएगा, जिसे आपको बाद में रिकवर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। ठीक है ना,
तो यहाँ पर आपको अपनी मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी आपको लिख के रख लेना है, ताकि आप अपने मोबाइल फ़ोन में उस जीमेल आईडी को आप दोबारा लॉगिन कर सकें, ठीक है ना। तो ये सारे प्रोसेस आप करेंगे ना, तो आपके मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम आपके सॉल्व हो जाएगी स्पीकर में से, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है अगर ये सारे प्रोसेस करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम अगर ठीक नहीं होती है, तो आपको यहाँ पे लास्ट ऑप्शन क्या बचता है, आप अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाइए, वहाँ पर आपको अपना मोबाइल फ़ोन दिखा देना, वही आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे स्पीकर की साउंड को, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों ये लास्ट ऑप्शन होता है सर्विस सेंटर जाना, नहीं तो आपको मैंने जितने ऑप्शन बताए ना, प्रोसेस बताए, इन सभी प्रोसेस के जरिए आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी।